आपका एक और नई वीडियो में। काफ़ी दिन बाद अपने चैनल पर कोई वीडियो अपलोड हो रहा है तो उसके लिए सॉरी, लेकिन प्रॉब्लम बेसिक है, कॉमन प्रॉब्लम है और इसका सॉल्यूशन भी छोटा सा है। ये गाड़ी है, इसके फ़ैन बेल्ट से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है और ये कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, बट इसका सॉल्यूशन जो है लोग ढूंढते हैं और मैकेनिक के पास जाते हैं। बट आपको मैकेनिक के पास जाने की आवश्यकता है नहीं, क्योंकि ये प्रॉब्लम आप घर पे भी ठीक कर सकते हो। सॉरी, फ़ैन बेल्ट आवाज़ करता है बारिश के दिनों में और ड्राई डेज़ में भी ये आवाज़ करता ही करता है। उसका एक रीज़न होता है। ड्राई डेज़ में तो एक रीज़न है कि फ़ैन बेल्ट थोड़ा सूख जाता है और उसमें क्रैक्स आ जाते हैं, तो थोड़ा पुराने होने के बाद आते हैं, नए में तो नहीं आती दिक्कत। लेकिन बारिश के दिनों में तो ये प्रॉब्लम बेसिक आती ही आती है। बट ये प्रॉब्लम ड्राई डेज़ में भी आपको जो है आराम से देखने को मिल जाएगी पुरानी गाड़ियों के अंदर। और आपका फ़ैन बेल्ट थोड़ा पुराना हो गया, गाड़ी चल गई काफ़ी अच्छी खासी, तो मैं आपको बताता हूँ इसका रीज़न क्या है। तो होता क्या है, बारिश के दिनों में जब अपनी गाड़ी चलती है पानी में, तो इंजन एकदम नीचे वाला हिस्सा होता है, फ़ैन बेल्ट से पानी लगता ही लगता है, कहीं ना कहीं से पानी चला जाता है, ठीक है। तो पानी के साथ साथ में क्या होता है कि छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल और पत्थर के छोटे छोटे टुकड़े जो अपने फ़ैन बेल्ट के भी लग जाते हैं। अब पानी तो थोड़ी देर बाद में सूख के निकल जाता है, लेकिन जो है डस्ट पार्टिकल और छोटे छोटे कंकड़ रहते हैं ना, वो फंस जाते हैं सीट बेल्ट फ़ैन बेल्ट के अंदर ही। उसके बाद में वहीं रह जाते हैं, वहीं रहते रहते वो इतना डैमेज कर देते हैं अपने फ़ैन बेल्ट को, तो वहाँ से फिर आवाज़ें आना शुरू हो जाती है। एक तो ये प्रॉब्लम है बारिश के दिनों में। और बाकी ड्राई डेज़ में तो आपको पता है, फ़ैन बेल्ट थोड़ा सा पुराना हुआ उसके बाद उसमें क्रैक्स आने शुरू हो जाते हैं और वो क्रैक्स की वजह से ही फिर वो जो आवाज़ करना शुरू कर देता है। तो इसका प्रॉब्लम आपने सुन लिया, देख भी लो। अभी मैं आपको गाड़ी स्टार्ट करके एक बार दिखा देता हूँ, तो इसके बाद हम बात करेंगे इसका सॉल्यूशन क्या है। और सॉल्यूशन छोटा सा है, लेकिन एक बार अपन कर देते हैं गाड़ी स्टार्ट, ताकि आपको जो है प्रैक्टिकली पता लग जाए गाड़ी में आवाज़ कितनी आ रही है, ठीक है। तो करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। ये हो चुकी है गाड़ी स्टार्ट। अब आप इसकी आवाज़ सुनो एक बार। आपको ये अजीब सी आवाज़ आ रही होगी कि जो है इंजन की आवाज़ के अलावा भी एक आवाज़ आपको सुनाई देगी, और वो ऐसा चिड़िया जैसे बोलती है ना, वैसी आवाज़ आएगी थोड़ी थोड़ी। तो आप उससे देख लेना, ये आवाज़ हर गाड़ी में आती है यार, देखो, ठीक है। तो ये आवाज़ ना पेट्रोल डीजल गाड़ी किसी में भी आ सकती है। इसका सॉल्यूशन मैं आपको बता रहा हूँ, छोटा सा सॉल्यूशन है इसका, बड़ा सॉल्यूशन नहीं है। आपके पास अगर कोई व्हीकल है, बाइक वगैरह, तो उसका चैन स्प्रे आता है, ठीक है। मेरे पास तो ये है, बाइक है मेरे पास बुलेट, तो उसका चैन स्प्रे है। ये आपको मैं लाइव दिखाऊंगा इसका नॉइज़ ख़त्म करके कि इससे ये काम करता है कि नहीं करता। वैसे तो करेगा, लेकिन अगर वीडियो ख़राब करने के लिए नहीं करा काम तो बात अलग है, लेकिन ये सॉल्यूशन काम करता है। अभी देखो मैं इतनी दूर हूँ यहाँ से गाड़ी से, फिर भी आवाज़ ना बहुत इरीटेट कर रही है। तो अपन इसको करते हैं ख़त्म। गाड़ी आप बोनट बंद करने के बाद ना गाड़ी के इंजन की आवाज़ आपको सुनाई देगी नहीं, लेकिन ये जो आवाज़ आती है ना एक्स्ट्रा फ़ैन बेल्ट की, ये ना बहुत इरीटेट करती है। और आपको पता है गाड़ी साइलेंट सबको पसंद है। वैसे डीजल गाड़ियाँ थोड़ी तो आवाज़ करती हैं, लेकिन एक्स्ट्रा आवाज़ आती है ना इंजन के अलावा, तो वो थोड़ी इरिटेटिंग होती है और उससे धीरे धीरे करके फ़ैन बेल्ट को भी डैमेज ज़्यादा होता है। तो इसका सोल्यूशन देखो भाई, ये आपके पास होता है चैन स्प्रे। किसी भी गाड़ी का कहीं भी 100-150 रुपये का आराम से मिल जाएगा। तो फिर आपको ऐसा भी नहीं है ना सिंगल टाइम यूज़ करके फेंक दो इसको, या खूब और कामों में भी आप उसको यूज़ कर सकते हैं आराम से। अब आप इसको करते हैं स्प्रे, और आपको मैं स्प्रे करने का तरीका भी बता देता हूँ, ठीक है। अब आपको इस जगह पे आप उसको स्प्रे करोगे, इसके बाद में जो इसकी आवाज़ से अपन देखते हैं कितना फ़र्क पड़ता है ही नहीं पड़ता, ठीक है। तो आपको जो है अभी से थोड़ा थोड़ा फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा, और अभी नहीं दिखा तो थोड़ी देर में दिख जाएगा, ठीक है। क्योंकि एक तो स्प्रे मारने का मुझे प्रॉपर जगह मिल नहीं रहा है इसका यहाँ पे। तो एक बार अपन इसको दोबारा से मारते हैं। ये अब आपको मैं दूर ले जाकर दिखाता हूँ। ये आवाज़ ना बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। ये एक्स्ट्रा आवाज़ आ रही थी इंजन से एक, वो आवाज़ ना अभी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। मैं आपको एक बार चुप रहूँगा, मैं जब बोलता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि तुमको डिस्टर्ब हो रहा होगा थोड़ा बहुत, तो अभी मैं चुप रहता हूँ। उसके बाद में जो है मैं वहाँ जाऊँगा, तो आपको जो अच्छे से समझ में आएगा कि अब सीट बेल्ट की अब जो है फ़ैन बेल्ट की जो है आवाज़ बिल्कुल जा चुकी है। और देखो आप, अब गाड़ी से आपको किसी भी तरीके की एक्स्ट्रा आवाज़ नहीं सुनाई देगी। देखो आपको बिल्कुल नज़दीक ले जाके देखा। तो भाई ये चीज़ काम करती है प्रैक्टिकली, मजाक नहीं कर रहा, करके देखना कभी। कोई भी चैन स्प्रे लेना और ज़्यादा मत मारना, बस 1-2 बार फुस करना और अपना काम हो जाएगा। तो ये थी प्रॉब्लम, और इसका छोटा सा सॉल्यूशन। कैसा लगा आपको वीडियो को लंबा नहीं करते हैं, एक तो आप एक बार वीडियो देख लीजिए, ठीक है। इतना सा है, कोई भी चैन स्प्रे लेना और 2 या 3 बार स्प्रे फुस करना, और आपका काम जो है आराम से इजीली हो जाएगा। अब मैं गाड़ी का इंजन का बोनट जो है बंद करता हूँ, उसके बाद में देखते हैं कि आवाज़ में कितना डिफरेंट, बाहर कितनी आवाज़ आती है, ठीक है। तो उस चीज़ का भी थोड़ा पता लग जाएगा अभी। तो भाई ये पुरानी गाड़ी है, पुरानी का मतलब ये है
2011 मॉडल गाड़ी, इतनी तो आवाज़ आती है इसके इंजन से, और डीजल इंजन है तो भाई मुझे तो आवाज़ से प्रॉब्लम भी नहीं होती। बट ये इंजन के अलावा जो एक्स्ट्रा आवाज़ आती है ना, ये करती है इरिटेट बहुत ज़्यादा। तो ये था भाई आज का वीडियो। गाड़ी के बारे में कुछ लिखना हो तो लिख सकते हो आप, और आपको कुछ डिटेल पूछनी हो, अगर आप ओप्ट्रा शेवरले की ओप्ट्रा गाड़ी है ये, और आपको उससे रिलेटेड कोई भी सवाल, कोई भी शेवरले की गाड़ी से रिलेटेड कोई भी आपका क्वेश्चंस हो तो आप जो है कमेंट में लिख सकते हो। और ऐसे वीडियोस जो है देखने के लिए अपने चैनल पर बने रहिए। मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। गाड़ी अगर चलाते हैं तो सीट बेल्ट ज़रूर लगाना भाई। बाय, धन्यवाद, जय हिंद।